Hi guys, this is Suraksha and I welcome you all to my channel. So मैं ड्यूटी से आकर I took rest nap. उसके बाद ना I am about to make dinner. So yeah, chicken लेकर आई हूँ. So इसको ना जल्दी से मैं कुकर में डाल के बनाऊँगी. बहुत easy भी होता है and fastest भी होता है. So that's what I am going to do. मुझे dinner बनाना इतना अच्छा नहीं लगता है क्योंकि ना इतना tired हो जाती हूँ. I don't know what about you. मुझे दोनों ब्रेकफास्ट और लंच में बना लेती हूँ बट डिनर जब आता है ना मैं तो ना मरने का मन करता है. आई डोंट फील लाइक मेकिंग डिनर क्योंकि इतना दिन भर ड्यूटी करने के बाद ना माई बॉडी गेट एग्जॉस्टेड. बट कोई नहीं, बनाना है. सो आई एम गोइंग टू मेक दिस चिकन इन प्रेशर कुकर. शायद इतना ही बनाऊँगी आज. ये ना मैं क्या करती हूँ, चिकन लिया है. दिस इज़ हाफ kg ऑफ चिकन. हाफ kg से थोड़ा कम होगा. एंड एक ऑनियन, सम क्लोव्स ऑफ गार्लिक एंड जिंजर. उसके बाद रेगुलर मसाले डालती हूँ लाइक जीरा पाउडर, हल्दी, रेड चिली पाउडर. ये सब कुछ बनाकर एक ही बार में मिक्स करके ना मैं कुकर में डाल देती हूँ. एंड आफ्टर 2 विशल रेडी भी हो जाता है. सो that's how I make my chicken when I don't feel like cooking anything. Guys, this is next morning and I am going जान्छ for my duty. अभी मैं ना लिपस्टिक नहीं लगा रही हूँ. I'm giving break to my lips for some time. So lip balm लगाया. By the way, it's Friday. It's 12 now and आते ही I got busy with my work and एक साइड मैंने आउटफिट वीडियो शूट किया यहाँ पर आकर क्योंकि उसके बाद मैं बिज़ी हो गई थी. सो I did not vlog anything. So yeah, कल रात I make that chicken. उसके बाद I had my dinner early and slept because I was not feeling well. And ऑल्सो अभी ना दार्जिलिंग में बहुत ठंड पड़ने लगा है. सो रात को ना इतना लंबे रहने का मन नहीं लगता है. सो दो मैं बेड में जल्दी ही चली गई थी बट देन आई कुडंट एबल टू स्लीप. सो मैं 7:30 को बेड में गई थी बट देन आई वॉज अवेक टिल 11. उसके बाद मैं सो गई एंड सुबह उठकर आई कुडंट एबल टू व्लॉग रादर देन वो जो मैंने थोड़ी क्लिप लिया था आते वक्त. सो दैट्स द ओनली थिंग आई डिड. एंड यहाँ पर भी आप लोगों को क्या ही दिखाओ, एक ही वो टाइपिंग करते भी कितना ही दिखाओ. सो इट्स बीन 2 weeks, about 2 weeks that I joined my work and I quite enjoyed it. Abhi because of all this festive season and because of all this छठ पूजा सब ये सब कुछ के वजह से ना इतना काम नहीं हो रहा है अभी के लिए. सो थोड़ी रिलीव ही है अभी. जितना मैं लास्ट वीक ज्वाइन करते वक्त काम था ना अभी इतना हो नहीं रहा है. सो या तो अभी के लिए ना मैंने आज एक आइटिनरी बनाया. उसके बाद आई एम रीडिंग दिस बुक. आई एम इन द मिडल ऑफ दिस बुक. एक्चुअली इसको ना स्टार्ट किया हुआ बहुत टाइम हो गया है तो ख़त्म ही नहीं हो रहा था क्योंकि मुझे टाइम ही नहीं मिल रहा था पढ़ने के लिए. सो यहाँ पर मैं आज लेकर आई थी क्योंकि कल भी मैं ऐसे ही बैठी रही. इतना कुछ करने के लिए था नहीं. आई केप्ट एक्सप्लोरिंग माई फ़ोन. तो मेरा ना स्क्रीन टाइम रिड्यूस करने के लिए आई गॉट दिस विथ मी टुडे बिकॉज सिस्टम देखते देखते और स्क्रीन को ना स्क्रॉल ज़्यादा करते ना ऐसे मेरा दिमाग मतलब बेसिकली मुझे हेडेक हो जाता है. सो या दैट्स ऑल. एंड आज इतना ख़ास कुछ दिखाने के लिए नहीं है अभी. एंड ऑल्सो
या forget about that. कुछ बोलने वाली थी but then नहीं, it doesn't make sense to you all, so yeah.